ये जो एम्पलीफायर देख रहे हो, इसका एक वीडियो बना के छोड़ा था, सिर्फ इसका डायग्राम और ये वाला बोर्ड, ठीक है। इसका टेस्टिंग नहीं छोड़ा है। तो एक फ्रेंड्स बोलो और सब्सक्राइबर बोलो कमेंट किया था इसका टेस्टिंग वीडियो लाने के लिए, ठीक है। तो ये है इसका टेस्टिंग वीडियो थोड़ा सा। और ये जो देख रहे हो, ये दोनों मिलके एक एम्पलीफायर ए बोर्ड में रहेगा और ये दोनों मिलके इस बोर्ड में चलेगा, ठीक है। तो इधर देख सकते हो, इधर कट किया है, ठीक है। ये दोनों अलग है। ये जो स्पीकर का जो आउटपुट है इधर कट किया है, ये इसका अलग है, ये दोनों मिलके आउटपुट करेगा, और इसका अलग है। इसमें सिर्फ ये दोनों में आउटपुट दे रहा है, ठीक है। ये देख सकते हो आउटपुट, इसका स्पीकर आउटपुट एक को जोड़ा हुआ है। और मेरे पास अभी 2 स्पीकर है, इधर एक और इसके नीचे और एक, ठीक है। तो चलिए, ये नीचे वाला बंद रहेगा, सिर्फ वो वाला चलेगा। तो चलिए साउंड टेस्ट करके देखते हैं। सिर्फ दोनों चल रहा है, ठीक है। हीट हुआ है थोड़ा सा। तो फ्रेंड्स, इसका देख सकते हो कितना आउटपुट दे रहा है सिर्फ ये दोनों ट्रांजिस्टर से, ठीक है। ये बोर्ड अच्छा बोर्ड है, बहुत अच्छा लगता है मुझे। ये आराम से इस बोर्ड में तो 300 वाट आराम से निकल सकते हो, और इसको 500 वाट बनाना है तो ये जो इस पीसीबी में नहीं होगा, क्योंकि ये पीसीबी थोड़ा छोटा है, ये ट्रांजिस्टर नहीं आएगा, बड़ा ट्रांजिस्टर, ठीक है। तो इसको 500 वाट बनाने के लिए थोड़ा बड़ा पीसीबी चाहिए।